इसकी नोज़लों में मसला है, नोज़लें खोलते हैं, चेक करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जिस तरह के तुहानू मैसी ट्रैक्टर 260 चेक कराया सी, आवाज़ गलत सीगी। नोज़लों दी खोलियां चेक करते हैं, सुराख बंद है, नोज़ल का मसला है, जिहड़ी वजह तो यह मिसिंग कर रहा सीगा। इन्हू खोलते हैं, इहदी ग्राइंड करते हैं, सफाई करते हैं, तुहानू चेक कराते हैं। नोज़ल को ग्राइंड किया जाता है। एक 190 180 प्रेशर। चार सुराख, चारे खुले हो।